हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय वीडियो। तो देखिए गाइस, अपने पल्सर 220 के लिए न्यू क्लच स्विच जिसका कि पार्ट नंबर है DJ201246 और इसका MRP 131 रुपीज़। तो आइए गाइस, इसको निकालते हैं, फिर आप लोगों को दिखाते हैं कि क्लच स्विच जो है वो कैसा है और उसका क्वालिटी कैसा है। तो ये देखिए गाइस, ये अपना न्यू वाला क्लच स्विच जो कि कुछ इस तरह से है और उसका क्वालिटी जो है वो काफ़ी अच्छा है। और ये देखिए गाइस, पुराने वाले क्लच स्विच की कंडीशन जिसमें कि बहुत ज़्यादा कार्बन जमा हो गया था, तो हम लोग इसको पूरा क्लीन भी किए बट ये सही नहीं हुआ, तो इसीलिए हम इसको चेंज करके पूरा न्यू डाल दिए। तो गाइस, आप लोग मेरे बाइक का रिस्टोरेशन और मॉडिफिकेशन वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।